والسلام على نبيه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعترته وأهل بيته وأولياء أمته وعلماء ملته وعلينا معهم ولهم وفيهم أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله مولى النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. ممبر رسول پر جلوہ افروز عزیزم سید اللہ شاہ بخاری صاحب سجادہ آسان علی، دیگر علماء کرام، افاضل ذوال احترام، مفتیان کرام، سادات کرام، میں کس کا نام پکاروں، میں کس کا نام نہ لوں، میں کس کا نام پکاروں، میں کس کا نام نہ لوں، یہاں تو جو ہے وہ اپنی جگہ پر رحمت ہے، یہاں تو جو ہے وہ اپنی جگہ پر رحمت ہے. محترم بزرگوں، عزیز ساتھیوں، نوجوان دوستوں اور پیارے بچوں، میں نے آپ کے سامنے سورہ الاسر شریف کی ابتدائی آیات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. مولا تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یہ تو پوری سورہ پاک ہے. سب سے پہلے تو میں یہ عرض کر دوں کہ مجھے خیر یہ تو میں اگر کہوں گا تو میں جھوٹ بولوں گا، میں نے رسول پر بیٹھ کر جھوٹ بولنا، میں کہوں تو مجھے تقریر کرنا آتا نہیں، غلط ہے، الحمدللہ خوب آتی ہے تقریر کرنی. میں 41 سال یونیورسٹی پڑھایا ہے اور 55 منٹ کے 3 گھنٹے ایک ساتھ پڑھاتا تھا سمجھے بھائی آپ. مگر جیسی شاندار اور جاندار تقریر ہمارے مولانا شمس الدین صاحب نے فرمائی، اور اس سے پہلے ہمارے مفتی اشرف رضا تقریر کر چکے، تو انہوں نے تو صاحب میدان لوٹ لیا، میدان لوٹ لیا. اب ہم تو اس شخص کی طرح حاضر ہوئے ہیں جو آخر میں آتا ہے اور فرش اور شامیانے سنبھالتا ہے اور کرسی سمجھواتا ہے. ہم تو آگے کیا پوچھتے ہیں. میں نے اللہ کے فضل سے 60% دنیا دیکھی، میں امریکہ اور انگلینڈ اور گلف اور آسٹریلیا اور افریقہ اور ہندوستان تو ایسا ہے الحمدللہ آسٹریلیا سامنے رکھتے ہو، یہاں سے کیرلا تک ایسے نظر آتا ہے، لیکن بہت کم جگہ ایسی ہے جہاں میرا اندر سے دل چاہتا ہے. بہت کم جگہ اندر رسول پر بیٹھا ہوا ہوں، بہت کم جگہ ایسی ہے جہاں میرا جانے کو بار بار آتا. اور یہ تو ہمارے دل کے ٹکڑے ہیں جو مرید ہوتا ہے، جو خلیفہ ہوتا ہے وہ بھی اولاد کے مثل ہوتا ہے. اور ہم نے سید صاحب کو کئی سال پہلے خلافت دی تھی، اور انشاءاللہ اب کی سے ان سے قاصدی کے موقع پر ان کو بھی تحریری زراعت کا دعویٰ دیا. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ میرا دل جیسے ہی ان کی اطلاع پہنچتی ہے میں فوراً یہاں کے لیے تیار ہو جاتا ہوں، اتنا مجھے اچھا لگتا ہے اور اتنا اچھا کھانا کھلاتی ہے. یہ بس سمجھیا کہ مرغے اور مچھلی اور وہ کباب اور شین بار اس کے کھانے کو تو اللہ نے ذرا چھوڑ ہی نہیں دی. ہم تو دال اور روٹی اور سبزی میں بےحد مست رہتی ہیں. الحمد للہ مجھے 25 سال سے ڈائبٹیز ہے الحمد للہ. ارے اس سے بھی خدا نہ خاصہ خطرناک مر ہو جاتا تو میں اللہ میاں سے کیا لڑائی کرتا. ڈائبٹیز بھی چھوڑ دیا جس طرح روٹی کنٹرول میں ہے، اس لیے میں ہر جگہ دوڑا بھاگا پہنچ جاتا ہوں. تو تقریر پہ دونوں حضرات کر چکے، میں تو اس لیے حاضر ہوا ہوں جو کچھ باتیں آپ سے اپنے دل میں کہوں اور آپ لوگوں کی شکلیں دیکھوں تو نشہ جو ہے وہ مجھے اگلے عرص سے عالی تک ان شاء اللہ رہے. میں نے گھر کے بچے بھی کہتے ہیں کہ ابا آپ جو ہے وہ سیلاب شریف، سیلاب شریف سال میں 10 دفعہ کہتے ہیں، کیا بات ہے؟ میں نے بھیجیے وہاں سے ہم بہت مال پھینک کے لاتے ہیں. اور سب سدید صاحب کی جواب میں
लवा आपने बिल्कुल सही तकरीर की, बिल्कुल सही तकरीर। मैंने जरा सा कह दिया उनसे आला हजरत ने देखी मेरे पीछे सारा हिंदुस्तान पड़ गया। मैंने कहा कि जो डाकू टाइप के खुताब हैं इनके जरिए हाजिर देने की क्या जरूरत है, डायरेक्ट जाओ ख्वाजा साहब किया, अल्लाह ने ख्वाजा साहब को वो सवाब को वसारत अदा फरमाई है, वो सवाब को वसारत अदा फरमाई है कि वो यहाँ से भी सुनते हैं और महारे से भी सुनते हैं, अजमेर से भी सुनते हैं, हर जगह से। तो भाई मामला बड़ा गंभीर है। मैं तो पीराने के नाम से गुजारिश करता हूँ कि हजरत आप सिर्फ 20% सुधर जाइए, अल्लाह की कसम मैं दावा करता हूँ कि 80% सुधर जाइए। देखिए मुरीद बड़ा होशियार होता है, वो आंखों आंखों में देखता रहता है कि हजरत मस्जिद पे एंटर हुए तो पहला उल्टा पैर रखा था या सीधा पैर रखा था, मेंबर पे गए तो सीधा पैर रखा था या उल्टा हाथ रखा था, नाक साफ की तक नफीस करके साफ की या बाएं हाथ से, एक एक बात छोट करता है। मेरा तो बहुत पुराना तजुर्बा है, मेरे बड़े दूर दूर तक इलाके देखे। तो भाई साहब अगर पीर सुधर जाए तो इंशाल्लाह 80% सुधर जाएगी। एक गांव में गया उत्तर प्रदेश के, पूर्वी उत्तर प्रदेश का गांव था, तो वहाँ इतफाक से जो लूटा था वो हरे रंग की प्लास्टिक था, तो मैंने उसको वजू कर लिया। और साहिब खाना जब अपनी रिश्तेदारी में गए तो लगे कि भाई हमका वजू करेगा, करिए वजू, कहेंगे लोटा लाओ, तो लोटा लाए नॉर्मल सा ना हरे रंग का लाओ, हमरे हजरत साहिब हरे लोटा से वजू कहित हैं, हरे रंग का रुतबा लाओ तो हम वजू करेंगे। तो इतना वो मानता। जब सारी कश्तियाँ जला देता है आदमी तब वो पहुँचता है पीर के पास। और मैं मिंबर रसूल पर बैठ कर अर्ज कर रहा हूँ, मैंने ऐसा उंगलियों वाला मुसाफा देखा कि जैसे अगर ज़्यादा किया तो गिर जाए, फिर मुख्तसर सा मुख्तसर शरीर निकाल, अरे यार पीर के पास जाने को है क्या, एक हाथ और एक दुआ। मुझसे कुर्से शरीफ पे जब मेरी हालत देखी शबे सरका पोशी में, मैं एक रात में तकरीबन 15-20 हज़ार आदमियों से मुसाफा करता हूँ जो सरका पोशी की रात होती है, उसके बाद मुझे 2-3 दिन बाद मुझे हो जाता था निमोनिया। तो मैंने डॉक्टर ने पूछा अलीगढ़ में कि अलीम साहब इससे एक हफ्ते पहले तक आपने क्या क्या किया, मैंने कुछ नहीं किया, कोई मतमरेजी नहीं की, बस मुसाफे कर लिए 15-20 हज़ार, अरे कह लेंगे वही दुकान खत्म हो गया आपका, अब आप हर दस से मुसाफा करने के बाद सैनिटाइजर लगा, मैंने पिछले साल लगाया अलहमदिल्ला उत्तर निमोनिया नहीं हुआ। तो हमारे उम्मीद है बहुत चहीते कहने लगे कि साहब मैं अपने मुल्क से आपके लिए प्लास्टिक का हाथ बनवा दूँगा, लेकिन हजूर आप हाथ को बस पकड़े रहिए और जो आए वो हाथ। मैंने कहा हबीब भाई पीर के पास तैरने को सिर्फ हाथ है और दुआ है, इस हाथ में कुछ नहीं किए, ये हाथ पीर के हाथ पे गया, उसके बाद दादा पीर के हाथ पे गया, पीराने पीर के हाथ पे गया, पहले इब्ने अली के हाथ पे गया, अली ये मुर्तजा के हाथ पे गया, मोहम्मद पे गया, और उसके बाद तो फिर वो मामला है यदुल्लाह के हाथ आएगी। आप हाथ इसकी चूक के ये हाथ वहां से होके यहाँ तक आ गया, यहाँ से वहां तक चला। दो चीजें रहने की है, हाथ और दुआ, बाकी सब इनपुट है। बिजली में एक इनपुट होता है एक आउटपुट होता है, आकृति नहीं है जागृति नहीं है, तो इनपुट ही इनपुट है कि आए तो भैया मेरे लिए क्या लेके आए, और जब मैं तुम्हारे यहाँ आऊँगा तो मुझे क्या खिलाओगे, दोनों इनपुट कर दे। अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे। मैं कोई दूध का धुला हुआ नहीं हूँ जो मैं आपको सोचने के लिए उठा, बड़े जो है वो 24 कैरेट के खड़े हो रहे हैं, बनना जो है वो खताओं का मुरक्कब है, मुरक्कब वो खता इसियान वो खता है उसकी रूटी रहती है। तो मैं यार कर रहा था सैयद अब्दुल्ला शाह बुखारी ने जलसे दस्तारबंदी भी रखा और अपने अजदाद किराम रिजवान अल्लाह ताला अलैहिम का उर्स भी रखा। मौलाना शबुद्दीन साहब ने दारुल उलूम मदारिस के बारे में इतना तफसील से बता दिया या मजीद कुछ कहने की जरूरत है। अल्लाह शाहिद है मैंने बहुत सी जगह दस्तारबंदियों पर जाना छोड़ दिया, सिर्फ इसलिए
कि सवाल तो मुझसे भी होगा कि मुझे पता था कि यहाँ मामला क्या है, एक पेश को टूटे भी लग देता था पगड़ी का, सवाल तो मुझसे भी होगा, मैंने जाली छोड़ लिया, हट पड़ा वो सोना जिससे गए काम है, एक एक चूने के वो अगर मुद्दे बना के पहन लिए तो उससे काम कट जाएंगे, तो ऐसे सोने को सलाम जो कानून में काट डाले, जाओ मत अल्लाह क्या पकड़ो। ये मदारिस इस्लाम की रीढ़ की हड्डी है, एक मदारिस और एक खानकान, दो चीजें जैसे इंसान के पूरे बदन की बुनियाद रीढ़ की हड्डी पर कायम होती है, और रीढ़ की हड्डी के कुछ अज्जा ऐसे हैं जो क़यामत तक बाकी रहेंगे और उसी पर दोबारा इंसान का वजूद बनाया जाएगा। मेरा अल्हम्दुलिल्लाह 3,350 मदारिस जामियात दारुल उलूम से ताल्लुक है, यहाँ से केरला तक। मैं खुदा को गवाह करके कहता हूँ कि मैंने किसी को उग्रवादी या आतंकवादी नहीं पाया, न वहाँ ऐसी तालीम दी जाती है जो उग्रवाद की हो या आतंकवाद की। अरे जिनके यहाँ एक हफ्ते का राशन नहीं है, जो अपने असातला को 3 महीने से तनख्वाह भी दे पाए, वो किस किस उग्रवाद और आतंकवाद करेगा। और फिर हमारा रब्बे कायनात फरमाता है वला तुफ्सिदु फिल अर्ज़, लड़ा झगड़ा मत करो जमीन पर, अल्लाह वला युहिब्बुल फसाद, अल्लाह फसाद को तकदीर फरमाता है, कदम एक दफे हो जाता है और फसाद का भी जवानों की तरह चिंगारी लगा के कुछ छोड़ा, फिर हफ्तों का किस्सा हुआ। तो भाई हम अल्हम्दुलिल्लाह न फसादी हैं, न शर्री हैं, न उग्रवादी हैं, न आतंकवादी। सही कहा मौलाना ने कि इधर 8-10 किलोमीटर हमारे मुल्क मादरे वतन हिंदुस्तान की मुसलमान हमारी हिफाजत कर रही है, और हिंदुस्तान में सैकड़ों जगह इदारुल उलूम व मदारिस हमारे दीन की हिफाजत कर रही है, हमारे दीन की हिफाजत कर रही है। किस बुरे हालात में बहुत से मैंने दारुल देखे, किस बुरे हालात में बेचारे चलाते हैं, और चूंकि 3-4 साल से मुझे खुद जामिया से बरकात मादरे शरीफ को चलाने का मौका मिला, तो मैं तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक की हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं सोचता हूँ जब मुझे इतनी कदों काविश करनी पड़ती है, तो जो आम मदरसे वाले हैं उनको कितनी मेहनत करनी पड़ती है, कितनी मेहनत करनी पड़ती होगी। मैं अपने पीर भाइयों से कहता हूँ कि जो तुम 200-200 रुपये की शादी के कार्ड छपवाते हो, छपवाना बंद करो, क्योंकि शादी हो गई दूसरे दिन उसे आप फाड़ के नदी में डालते हैं, क्योंकि उसमें नाम देखूंगे मुसल्ली व मुसल्ले वाला रसूल करीम सुल्ला लिखी होती है, तो मेरे यहाँ से 15-20 दिन बाद इतनी लड़की जाती है जिसे मैं नहर में डालने जाता हूँ। और ये जो डिमांड्स है, पता नहीं यहाँ पर मैं हाल नहीं जाता, हमारे यहाँ तो भैया जो है वो पल्सर मांग रहे, पल्सर खाना नहीं खा रहे, पल्सर मांग रहे। तो मैं दूल्हा के पास गया, थोड़ी देर पहले मैंने उसका बेटा पढ़ाया था, वो जबरदस्त वाला, मैंने भैया क्या बात है, वो तो नहीं बोला दूल्हा तो जरा शरवा रोमाल नाक से लगाया बैठा रहा, उसकी भाई ने कहा कि भैया से पल्सर मांग रहे, मैंने कहा पल्सर तेरा बाप रखवा गया था यार। मैंने कहा ये सामने जो हैदरी चौक में नीम का दरख्त है, तुम जैसे दामाद और पहलू इसी में बांध के मारे जाते। तो वो घबराहट है, हमारे यहाँ फायदा ये पहले रोटी खाती फिर चावल खाती, वो घबराहट पुलाव खाने लगा, मैंने कहा रोटी तेरा बाप खाए, आइंदा अगर तुमने जहेज का जी मुंह से निकाला तो मैं 22 किलोमीटर तेरा घर है वहाँ जाके मैं लड़कों के इतना ठुकाई करूँगा तेरी। देखिए ये काम धीरे धीरे खत्म हो पाएंगे, और ऐसा कुछ नहीं था असल में, जो हम लोग बाहर से आए तो जो अकलियत होती है वो अक्सरियत के असरात को भूल सकती है। हमारे यहाँ बहुत सी बात है, जैसे उबटन मेहंदी मांझा कोई इस्लामी रस्म थोड़ा ही है, लेकिन हमने यहाँ के माहौल से सीखा। मैं अरब की दूसरी शादियों में शरीक हुआ, तो लड़का जब पैगाम लेके जाता है तो लड़की का बाप पूछा तो अरे क्या क्या है, तो उसने कहा साहब सिलाई मशीन है और ये है और वो है फलाना है ये है, तो बाप पूछता कार है, कार तो नहीं है अभी, लेकिन जब कार आ जाए तब आना पड़ा। और लड़का पैसे देता, और जब जैसे हम यहाँ घोड़े पे गधे बन कर जाती, घोड़े पे गधे बन गए और नाक में रुमाल लगा लिया, कहा गया कि देखो हर बड़े को सलाम करो,
वो घबराहट में बिजली के खंभों को सलाम करता है, नहीं बेवकूफ बिजली के खंभों को नहीं आदमियों को कर रहे हैं। तो वहां से कुछ तरीका नहीं है, सीधे सीधे कार पाँच छह कारों में हम 10-12-15 लोग बैठे और वहां गए। और ऐसा सिस्टम है जो चाहता है कि काश ऐसा सिस्टम जैसा वहाँ है, ये जैसा गुजरात में है, एक थाल में चावल पुलाव जिसे वो लोग अखनी कहते हैं और दर्दा रखा होता है, पांच आदमी बैठ गए जुड़ गए और उसी में बाजमार चालू हो गए। जैसे हमारे यहाँ हाफ प्लेट बिक्री होगी, फुल प्लेट बिक्री आएंगी और क्वार्टर प्लेट बिक्री आएंगी और बाउक्स कितने आएंगे और अमका ढक्का इतनी ग्रॉगरी होती है कि लाते लाते आदमी थक जाए। वहाँ ऐसे अरब में एक बड़े से थाल में सब रखा हुआ है, पांच आदमी बिल के वहाँ खा रहे, एक घंटे बाद रुख्सत करा के बहुत जल्दी हल जाए। तो मेरे अजीजों, हमें अपने अंदर बहुत सी सलाह कर दी है। और सरकार वज़ीरे आज़म के पास एक औरत गई अपने लड़के को लेकर, बच्चे को लेकर, कहिए सरकार ये बड़ा गुल खाता है, इसे आप मना करवा दीजिए। कहते तीन चार दिन बाद आना, तीन चार दिन बाद गई तो सरकार वज़ीरे आज़म ने कहा कि ज़्यादा गुड़ खाने की तबीयत खराब हो गई है, बेटा गुड़ मत खाया करो। तो औरत ने कहा ये बात आपको तीन चार दिन पहले भी तो कह सकती थी, तो फरमाया कि उसने तब तो मैं खुद ही गुड़ खाता है, मैं खुद गुड़ खाता था, तो मैं खुद गुड़ खा के दूसरे को कैसे मना करूं कि तुम गुड़ मत खाओ। तो भाई उलमा भी अमल करें, पीर भी अमल करें और हमारे आवाम भी अमल करें। अल्लाह की कसम दिल रोता है, बस बस जारी बंद कर दिया जो जिनकी डीजे पीजे वाली होती है। मैं जाती थी पहले से ऐलान कर दिया कि जो डीजे पीजे करेगा मुझे महदूद समझे पहले असर हो रहा है। हम में से किसी के पास मौलाना साहब कोई जादू की छड़ी नहीं है कि यू घुमाई और फौरन जो है सब सही हो गए। धीरे धीरे होंगे, धीरे धीरे होंगे, वक्त लगेगा, वक्त लगेगा। मुझे अजय भाई आपका नाम सुना तो मेरे जहन में पौधा सा हुआ, मैंने कई साल पहले आपकी तकरीर का वीडियो आया था मेरे पास, तो वो तकरीर सुन के मुझ में दो तीन घंटे जरूर की कैफियत तारी रही कि कोई तो है जो सफ़ेद को सफ़ेद कहता है, कोई तो है जो काले को काला कहता है, हम लोगों ने दिन को दिन कहना छोड़ दिया और रात को रात कहना छोड़ दिया। इसलिए कि वो शेठ साहब जो है वो तो दिन को रात कहते, तो हम उनके सामने कैसे कहते वे शकत क्या है जी, वो दिल है, ऐसे दिल है मेरे जी की हुजूर, ये सूरज चमक रहा है, वो चाँद चमक रहा है, ये सब तारे चमक। तो जैसा कि मौलाना शमसुद्दीन साहब ने कहा, जो लिख दिया है अल्लाह ने उससे एक जर्रा ज्यादा भी मिलेगा, न एक जर्रा कम मिलेगा। जय बच के जय मिनट जय सेकंड में लिख दिया, उससे पहले कोई मार नहीं सकता, कोई नहीं मार सकता। और जहां तक बात है वतन से मोहब्बत की, तो सबसे पहला जो हिंदुस्तान की फौज का सबसे बड़ा इनाम है परमवीर चक्र, वो मिला था मेजर उस्मान को, मेजर उस्मान को मिला था 1941 में, और उसके बाद 1962 में मिला हवलदार अब्दुल हमीद को, और कारगिल की लड़ाई में मिला कैप्टन हनीफुद्दीन को परमवीर चक्र, जो हिंदुस्तान का सबसे बड़ा फौजी एजाज है। इसलिए कि उन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर दुश्मन के तमाम हथियारों को फौजियों को तबाह बर्बाद करके छोड़ा। तो हमसे कोई हमारी वफादारी का सर्टिफिकेट न मांगे, अल्लाह की कसम हम अपने अल्लाह के कहे से वतन के वफादार हैं, हम अपने रसूल के कहे से सारा हुक्म वतन है, ईमान वतन की मोहब्बत ईमान का एक हिस्सा है। दुनिया की कोई कौम अपने रसूल को इतना नहीं चाहती जितना हम और आप चाहते हैं, कोई कौम नहीं चाहती। आपने वाकई सुना, जब से लोग वापस आ रहे थे बड़ी भी खड़ी हुई थी, तो उन्होंने पूछा कि बताओ मोहम्मद कैसे, उनका वो तुम्हारे शौर शहीद हो। फिर आए अभी ये बताओ कि मोहम्मद कैसे, उनका तुम्हारे तीनों बेटी शहीद हो गए। अरे उनका ये तो सब सही है, ये बताओ। तो फिर आया उसने कहा कि भाई क्या हुआ, उनके द्वारा भाई शहीद हो गया। चौथा आदमी आया, उसने कहा कि नहीं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा है और बखैर है, तो उनकी औलाद ने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि मेरा सरकार जिंदा है, मुझे किसी की फिक्र नहीं।
मैं एक वाक्य आपको सुनाना चाहता हूँ जो इस बात का सबूत है कि मुसलमान अल्लाह के रसूल से कितनी मोहब्बत करता है। सन 1857 हिंदुस्तान की पहली जंग आज़ादी लड़ी गई जिसे अंग्रेजों ने गदर का नाम दिया। वो थी जंग आज़ादी जिसमें बड़े मियाँ शहनशाह हिंदुस्तान बहादुर शाह जफर उनको सब लोगों ने कमान सौंप दी थी। अब बताइए 85 साल का बुढ़ा बादशाह वो अपने आप को संभाल नहीं पाता, उसे कमान सौंप दी शायद उसको अलग गुस्सा है। तो उसके बाद अंग्रेजों ने कहा कि मुसलमान बड़ा फितना करने वाला है और सारे मुसलमानों को लाइन से लगा दिया, फांसी है दरख्तों में फांसी लगाई और हाथी पर मुजरिम को बिठाया और फांसी का गंदा उसके गले में डाल दिया धंधा और हाथी को आगे बढ़ा दिया तो उसे फांसी हो गई। तो दिल्ली की जामा मस्जिद में घोड़े बांध दिया गए, अस्तबल बना दिया था अंग्रेजों ने। वकील एक बैठा हुआ था, एक अंग्रेज मेजर आया और जूतों के समीप मस्जिद की तरफ चला तो उस वकील ने कहा कि साहब एक कैसे दे और पूछिए 1857 में पैसे की क्या वैल्यू है। तो उसने बड़े नफरत से कहा इधर वो चला गया मेजर मस्जिद में लेफ्ट राइट करता हुआ। तो उसका पर्स जो था वो पॉकेट से निकल के नीचे गिर पड़ा, उसे पता ही नहीं चला कि मेरा पर्स गिर गया है। उस वकील ने वो फौरन पर्स उठा के अपने पास रख लिया। अब बैठा हुआ है, 3-4 घंटे बाद मेजर साहब आए तो उनका साहब भी समझे कि फिर कुछ पैसा मांगेगा हट क्या पकता है बार बार साफ साफ करता उनके सरकार आपका ये पर्स है। उसने जेब में देखा तो पर्स है, देखा पर्स तो फौरन इतनी शक्तियाँ थी इतने रुपये थे सब लीजिए उसने फिर पूछे। उसने कहा एक रुपया मैं तुम्हें देता हूँ। उसने कहा मैं नहीं दूंगा आपसे एक पैसा, आदमी है अभी तो एक पैसे के लिए जान लिए दे रहा था, अब मैं रुपया दे रहा हूँ चांदी का वो भी ले रहा। तो उसने कहा बात ये है कि कल कयामत के दिन मैदान महशर में हमारे और तुम्हारे रसूलों की मुलाकात होगी और तुम्हारे रसूल ने हंसी हंसी में कह दिया कि तुम्हारे उम्मती ने मेरे उम्मती का पर्स 2-3 घंटे हिफाजत से रखने के नाम 1 रुपये ले लिए। तो ये बताओ साहब कि मेरा रसूल कितना शर्मिंदा हुआ। यह हूँ मेरे रसूल, यह हूँ मेरे रसूल। हम भी अपने रसूल को बहुत चाहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब बहुत चाहते हैं, अब सोचो सहाबा की तरह चाहते थे। हम तो सुन सुन के चाहते हैं, वो देख देख के चाहते हैं, देख देख के चाहते थे। चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का। सुबह तैबा में हुई बटता है बड़ा नूर का, सबका लहने नूर का आया है तारा नूर का। मैं गदा हम गदा वो बादशाह भर दे प्याला नूर का, नूर की सरकार है क्या इसमें तोड़ा नूर का। जो गदा देखो लिए जाता है तोड़ा नूर का, नूर दिन दूगा तेरा बेडाल सत्ता नूर का। ऐ रदा ये अहमदे नूरी का फैजे नूर है, ऐ रदा ये अहमदे नूरी का फैजे नूर है, बढ़कर कसीदा नूर का। अल्लाह के रसूल ने मजलिस में तशरीफ फरमा है, सहाबा किराम का झुरमुट लगा हुआ जैसे सितारों के बीच में चांद जल पा हुआ, मगर चांद भी कमजोर तशबीह है इसलिए कि चांद तो घटता है बढ़ता है बिल्कुल गायब हो जाता है। तो हमारे आका बोला तो वो है लेकिन घटना तो है ही नहीं, खाना न कभी अपने आप के लिए आप को जिक्र मदद करते हैं। जिसको अल्लाह मदद करे उसको कौन घटा सकता है। अशरफ अली कंपनी हो, रशीद अहमद एंड कंपनी हो, इस्माइल कहलवी एंड कंपनी हो, खलील अहमद एंड कंपनी हो, मुर्तजा हुसैन दरभंगी एंड कमेटी हो, अबुल्ला मामूनी हो, अबुल हसन अली नदवी हो, वो क्या घटाई गया। जिसको खारिज कायनात पा रहा है उसको कौन घटा सकता है। वरफाना लगा जिक्र रखता है साया पर उसको कौन घटा सकता है। तो आया वो पुराना चोर जिसका नाम था, जिसका लकब था अबू जहल,
मटकता चटकता और बहुत जाहिरी शरीफ होने के बड़ा स्मार्ट खूबसूरत था और बड़े कीमती कपड़े पहनता था और बड़ी कीमती खुशबुए लगाता था, महकता रहता था, बालों में खूब खुशबूदार तेल जो उसमें कड़ी हुई आया और पहुंचा। कहने लगा मोहम्मद मैंने तुम जैसा बसूरत नहीं देखा। तो सरकार ने फरमाया सरदत्ता यहाँ है उन्होंने सच कहा। अब उसके बाद वो आए यारे बारे वफादार अफजल बशर बादल अंबियाए वल मुरसलीना बिततहकीक सैयदना अबू बकर मगर सिद्दीक। उनकी सहाबियत से इंकार कुफ्र है, उनकी सहाबियत से इंकार कुफ्र है, इसलिए कि कुरान जो है उनकी सहाबियत की गवाही दे रहा है। वो आए झुलते हुए मसालावार कह लगे यार रसूलल्लाह मैंने पूरब देखा, पश्चिम देखा, उत्तर देखा, दक्षिण देखा, ऊपर देखा, नीचे देखा, मैंने आप जैसा हसीनो जमील नहीं देखा। तो सरकार ने फरमाया तुमने सच कहा। अब तो साहब साहब तो साहब थे ना, साहबी तो साहबी थे, तो कब वक्त है उसके काफिले वाले वहां से शुरू होकर छोटी ये खत्म हो जाती और बरमोडा पजामे पहन लिए। बरमोडा ये होता है जो घुटनों से नीचे होता है उसे बरमोडा भी रखता है और उतने इतने निचले तो फिर यार पजामे ही डाल देता है ना, इतने निचले कुर्ते। ये है ऐन और रैन, अय्यार हैं और गद्दार हैं। अरे वो हमारा रसूल तो 1400-1450 साल पहले कह गया कि ऐसे होंगे कि ऐसा कुरान पढ़ेंगे कि तुम्हें रश्क आएगा और यहाँ से नीचे भी उतरा वो है निशानी। देखो अल्लाह के हम भी पापी पढ़ दे ऐसा घिसती है धरना लगल के एक महीने बाद ऐसा लगता है घोड़े की दाल गर्म करवा के यहाँ पकवा दी चले गए कम वक्त चेहरे में कोई कशिश नहीं। हमारे बिल्ली के ऐसी काला भी होकर तो उसमें कशिश होती है और इनकी चेहरे देखने लग जाता है घेला नहीं लगती। तो मेरे अभी सहाबे किराम ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह अबू जहल को भी आपने सब बताया और अबू बकर को भी आपने सब बताया हम तो समझ नहीं पाए। फरमाया देखो मैं अपने रब का बनाया हुआ ऐसा आईना हूँ, ऐसा पॉलिश किया हुआ आईना हूँ। और अरबी लफ्ज़ जरा मुश्किल है इसलिए मैं उसको आसान करके बता रहा हूँ। मैं अपने रब का सैकल किया हुआ आईना हूँ, मैं अपने रब का पॉलिश किया हुआ आईना हूँ जिसको देखने वालों को अपनी तस्वीर दी। अब मुझे आया मुझे कुफर के अंधेरे दिखे तो उसने मुझे मसूरत बताया और अब बकर आए तो मैंने अपने ईमान का नूर दिखा, उन्होंने मुझे हसीन तरीन बताया। और बात तो ये है रुखे मुस्तफ़ा है वो आईना, रुखे मुस्तफ़ा है वो आईना या वैसा दूसरा आईना, ना दुकानें आई हैं साथ में ना हमारी मत में खयाल तुम जैसा बनाने के बाद फिर बनाए ही नहीं अल्लाह तबारक व तआला। तो मेरे अजीजों एक बात भी दिखा जाता हूँ जरूर कहता हूँ, एक ही झगड़े बहुत चल रहे कई महीने से सैयदना अबी माविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को माविया अबू सुफियान ने घर का काम भी करता गल्लत नथन उत्तू खैरू मादुल्लाह रखी सैयदना अबी। अभी यार जो तुम्हारे दिल चाहे कहो अल्लाह तआला तुमसे नहीं बदलेगा, खानदान के बुजुर्गों को तो बस उसमें मुलव्वस करो कि हमारे खानदान का मसला सुकून का था। बिल्कुल झूठ सरकार अबुल हुसैन अहमद नूरी ने अपने दादा खातिमुल अकाबिर शाह रसूल अहमदी जो मुर्शिद हैं मुजद्दिद के उनसे पूछा सैयद अमीर माविया के बारे में, उन्होंने फरमाया कि हजरत माविया सहाबी थे और रसूल अल्लाह के रिश्तेदार। बताओ सहाबी से बड़ी क्या क्वालिटी होगी उनके बारे में। बेशक बेशक सुभान तो मैंने देखा उसके आगे फिर मेरे वक्त नहीं था और दूसरी बात ये एक बात बहुत दूरों में फैलाई जा रही है कि जो शादी रसूल ने बैत करने के बाद ये कहा आला हज़रत को एक फिक्र थी कयामत के दिन अगर मुझसे सवाल हुआ तो अहमद रज़ा क्या पेश करेगा, आगे रसूल क्या पेश करेगा, आज उसी की दूर हो गई मैं अपने मौलवी अहमद रज़ा को पेश करूँगा। अब इस वाक़े से इनकार किया जा रहा है। अब बताइए मैंने अपने बाप से कहा उन्होंने अपने वाक़े को सुनाया मेरे दादा से
और मेरे दादा ने अपने बाप मेरे परदादा से सुना जो उसको कहां मौजूद थे मैं अपने बाप दादा की बात करूंगा कि अपने भतीजों की बात करूंगा। अच्छा इसमें इसकी कहने से क्या शायद रसूल की पोजीशन कब होगी क्या? मैं मुझे लाही फरमाते थे कि मैं दूसरों को कुछ कर दूंगा अगर मुझसे मांगा गया तो कैसे महबूब इलाही की महबूब में कुछ फर्क आ गया वो अपनी जगह रहे वो अपनी जगह रहे बाद में इसकी कह देता हूँ ताकि आप लोग गुमराह ना हो और भटक गए। हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की इज्जत करिए जो उनका हक है जो हर एक सहाबी का हक है और इस वाक़े पर आप यकीन करिए और जो वैसे कि आला हजरत ऐसा लोग इससे चेहरा हो जाता है जैसे कब्ज हो गया है चाहे बेस कदर सख्ती खिंचाव उसे चार दिन से बैतुल खला दी गई। मैंने अच्छा यदि क्या चक्कर है मैं बहुत परेशान हूँ सादात जो है इसमें बहुत बुरा मुश्किल इसका मुझे इतना अफसोस होता है कि मेरी बिरादरी वाली जिनके जद्दे करीब की अजमत के दिफा के लिए इमाम महमूद रज़ा चंगल सा लड़ा इमाम महमूद रज़ा ने ये नहीं कहा कि मौलाना नकी अली खान या मौलाना रल्ला अली खान या मौलाना सादुल्ला खान या मौलाना काजिम खान अली खान इनके बारे में कोई बात नहीं थी। किसी ने नहीं कहा था कि नकी अली खान मर के मट्टी में मिल गए। किसी ने नहीं कहा था कि रज़ा अली खान को दीवार पीछे की खबर थी। इसी ने कहा था कि सादुल्ला खान को कोई इख्तियार नहीं। ये तो हमारे जद्दे करीब के बारे में कह रहे हैं कि मुस्तफा खान रसूल जब रज़ा ने अपने कलम से ऐसी उनको बाँध लगाई वो रज़ा के देने की बाँध है वो के सीने में वार है। किसा चारा चोरी का वार है कि वार वार से वार नारे तकबीर नारे रिसाला बर्बादी दूला मसलके आला हजरत नारे तकबीर नारे निसार बेशक सहाबत के बड़े बड़े ये तो नाथ का शेर है। अगर इसको मनकबत में पढ़ लिया जाए तो कोई फर्क तो पड़ता नहीं कि फुकहारत के बड़े बड़े फुकहारत के बड़े बड़े तेरे आगे यूं है जमे लचे ऐ इमाम रज़ा तेरे आगे यूं है जमे लचे कोई जाने मुंह में जबा नहीं नहीं हवाले के लिए तलाश करते कि फलानी ने लिखा उनके लिए लिखा ढंग के लिए लिखा लेकिन उनका इल्म तो वो था जो इल्म लदुनी था जो सरकार मुस्तफा से अता किया गया। मैंने सुना कि गुजरात में एक सैयद साहब ने अपने बैतुल खला पे बरेली लिखवा लिया तो मेरी समझ में एक मेरी आई मैंने बताया तकरीब में गुजरात में मंगा असलम को है कब्ज के मरीज ना उन्हें मुरक्का फायदा देता है ना किशमिश फायदा देती है ना गर्म पानी फायदा देता है ना उसमें होल फायदा देता है जो इसकी जैसी पहुँचती है जैसे ही पहुँचते हैं गेट पे दर बैतुल खला के देखते बरेली बस इसलिए उन्होंने बरेली लिखवाया बैतुल खला से। अब यकीन यानी यही वजह समझ में आती है और तो कोई वजह समझ में आती है मुझसे कि आला हजरत से ऐसा घबराते हैं जैसे कसौटे शरीफ की चिराग से जिन्नात घबराते और इमाम अगर कह दिया आपने इमाम अहमद रज़ा को तो फिर गलत ही हो गया। इमाम तो चार हैं इमाम अबू हनीफा और इमाम मालिक इमाम अहमद बिन हंबल और इमाम शाफई या फिर पांचवें इमाम खान से ढूंढ के आए उनका जालिम अगर इन चारों पर इमामत खत्म हो गई तो मोहल्ले में जो नमाज पढ़ाते हैं मस्जिद में उन्हें क्या कहते हैं उनके बाप ने उनका नाम रखा था कदर रखा वो हाफिज हुए इमाम हुए वो आगे खड़े होते तो सब उनकी पीछे लाल लगाए खड़े होते वो कहते हैं अल्लाह अकबर सब रुकू है उनके इशारे पर उठ के बैठते हो उन्हें क्या कहते हैं ये कहते हो कि वो नट्टू खा कर लड़का कल्ला आ रहा है इमाम साहब तशरीफ ला रहे कल शाम को खांस रही थी एक दर खासा फिरू तो नहीं हो गया इसीलिए देर हो गई इमाम साहब क्या अच्छा वो इमाम साहब कुछ हो जिसने लाखों को इमाम बना दिया जिसने लाखों को मुक्तद होने से बचा लिया
उसे अगर हम इमाम कहते हैं तो तुम्हारे गैस का आदमी होती है। अच्छा अगर इमाम चारों का खत्म हो गई तो इमाम अबू यूसुफ को क्या करोगे, इमाम जुहर को क्या करोगे, इमाम गजाली को क्या करोगे, इमाम जलालुद्दीन सूती को क्या करोगे, इमाम जलालुद्दीन महली को क्या करोगे, अपने सरहद वाले को देते साहब को क्या करोगे, वो तो इमाम है। जाहिलो और जालिमो, वो इमाम है, ऐसा इमाम है कि उसके बनाए हुए हजारों लाखों इमाम दुनिया में घूम रहे। और मुस्तक आला हजरत की तारीख में आपको बता के जा रहा हूँ, मुस्तक आला हजरत पर मुझ जैसा औसत दर्जे का आदमी 1000 पेज की किताब लिख सकता है अगर मुझे साल भरे की छुट्टी मिल जाए तो। उसकी मुख्तसर तरीन तारीख बता रहा हूँ कि अल्लाह के रसूल को ऐसा चाहिए और ऐसा जानिए और ऐसा मानिए जो ऐन इंशाए इलाही के मुताबिक हो। यही मुस्तक आला हजरत, यही मुस्तक आला हजरत। उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा गैर से काम, दिल हम, मैं दुनिया से मुसलमान गया, जानो दिल खुश हो फिर मदीने पहुंचे तो नहीं चलते रहा, सारा कुछ सामान गया। मुस्तक आला हजरत, मैं तो मालिक ही कहूंगा कि वो मालिक के हबीब, यानी मैं तुमको मोहित पे नहीं, मेरा तेरा। यह है मसल के आला हजरत, सीधी राह दिखाते ये हैं, सच्ची बात बताते ये हैं, रब है रोटी ये है कासिम, रिस्क उसका है खिलाते ये हैं, और सुंदर नाटक किसकी रसाई, आते ये हैं जाते ये हैं, आते ये हैं जाते ये हैं। 50 से 5 वक्त की ऐसी बुढ़ी रह गई थी, सलाम मेरे ताकि मोहम्मद क्या मेरा तोहफा 50 वक्त की नमाज है ना, नहीं पढ़ेगी कम करा लो। सरकार तशरीफ ले गई थी, 5 वक्त हो गए, फिर आए गए तो 5 रह गई, तो सलाम ने कहा नहीं पढ़ेगी मेरी, मेरी उम्मत पर तो दीप कैंटी फर्स्ट थी, वो भी पढ़ी उसने, 5 क्या पढ़ लेगी। तो सरकार ने फरमाया कि मुझे शर्म आती है। अल्लाह ने फरमाया 5 पढ़ेगी 50 को सवाब दूंगा, कोई है अल्लाह को रोकने वाला है, अल्लाह को पकड़ने वाला, तो अशुद्ध ना हो किसकी रसाई, सारी आते ये हैं जाते ये हैं। इन्ना आते ना कल कौसर, सारी कसरत पाते ये सारी कसरत। अल्लाह को तो फरमा रहा है यारों की पेट में गैस बढ़ रही है, न वो गैसेट से जा रही है, न यूनियन जैन से जा रही है, न पेप्सी से जा रही है, न कोका कोला से जा रही है, क्योंकि गैस तो बढ़ रही है इसके वजह से। अशरफ अली साहब ने बताइए कुछ नहीं दिखा, अभी एक साहब ने मुझे लतीफा भेजा कि कौआ जो था मौलवी साहब का गोश्त का टुकड़ा उठा के ले गया, तो मौलवी साहब ने कहा कौए मेरा टुकड़ा वापस रख दे, नहीं तो मैं कह दूंगा कि कौआ हटा दे। मतलब देखे सब तेरे भाई बंदे को साफ कर देगी फर्जे। तो मैंने कहा यार तो 200 साल पहले हलाल कर गए थे, कौआ बिरयानी खा रहे हैं, कौआ रोस्ट खा रहे हैं, कौआ ब्रोस्ट खा रहे हैं, कौए की शामी कबाब खा रहे हैं, कौए की सीख कबाब खा रहे हैं, खाकर के अपने जैसे ही कौए जैसे हुए टाय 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 टाय। हमारे इमाम से आप एक सवाल पूछिए कि कितनी चीज़ों से वजू किया जा सकता, तो जो लिखना शुरू करते हैं तो कलेजा फाड़ देते हैं, और उनके जवाब पूछिए, एक लाइन का जवाब होता है हाँ ये सही है, हाँ ये गलत है, हाँ मुझे मालूम नहीं, देख लिया भला वाले सीढ़ी में अपनी तरफ तक गल के नहीं गया। तो भाइयों मस्त क्या हाजिर मजबूत से बिखरे रहना, ये वो मसलक है जो अल्लाह के रसूल का बताया हुआ मसलक है, इस पर बुराई कायनात का मसलक है, ये उन्होंने ऊपर से आते हुए मसलक को ही आसान जबान में पब्लिक तक पहुंचा दिया, इसलिए वो जानते थे कि आगे इल्म की इतनी कमी होगी कि लोग समझ नहीं पाते। बताइए किसी के पास है कादियानियों के मुकाबले में कोई निशान सवाए हम अहले सुन्नत वल जमात के, जिन्हें जो है बरेलवी कहते हैं, बरेलवी, अल्लाह की कसम हम बरेलवी नहीं हैं, हम अहले सुन्नत वल जमात, ये हमें बदनाम करने के लिए कहा गया। अच्छा अगर बरेलवी से मकसद ये है कि जो अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करता है वो बरेलवी होता, तो हम सबसे बड़े बरेलवी हैं, सबसे बड़े बरेलवी।
सबसे बड़ा कोई नहीं है। बहुत बहुत तो मेरे अजीजों इस मजहबी मसल के महत्व पर कायम रहिए, और जो हमारे दीनी इदारे हैं उनकी जो भी कुछ हो सके अपनी तरफ से खिदमत अंजाम दीजिए। अल्लाह ताला किसी की खिदमत को रायगा नहीं करता, और अल्लाह से बिजनेस करना तो बहुत ही फायदेमंद है, बहुत ही फायदेमंद है। जहाँ तो हिसाब किताब से सब चलता है बिजनेस, एक के 70 दे दी, एक के 700 दे दी, उसको रोकने वाला है। अल्लाह से बिजनेस करो, सब जमा हो रहा है ऊपर, ऐसा कोई नहीं है हमने से जो मरे ना, ऐसा कोई नहीं है जिससे हिसाब किताब ना हो। हिसाब कर लगे बबू में कि खबर में बच्चे की आला हजरत नहीं पूछा जाएगा। मैंने उनसे कह दिया कि तीसरा सवाल ही तो मसल की आला हजरत है, तीसरा सवाल देखिए ये ऐसा इंटरव्यू होगा जिसके सवाल भी आउट है, क्यों ना सवाल आउट है, क्यों ना जवाब आउट है। तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, रिसर्च के बारे में क्या कहते हो, माता को रुकी हाजर बुजुर्ग उस दिन ये नहीं कहा जाएगा कि रसूलुल्लाह के बारे में क्या कहते हो। इम्तहान तो देते ना, जैसे हम लोग मिला कश्मीर साल भर पढ़ाती है, जब इम्तहान आता है लड़का पूछ के किसका है नहीं पढ़ाना तो पढ़ा दिया, ये इम्तहान का वक्त है। तो जो सुन्नी होगा कहेगा कि मेरे आका वाला है, मेरे रसूल हैं, मेरे मालिक हैं, मेरे मुख्तार हैं, मेरी कुछ लगी आला हजरत है। तो देखिए आला हजरत नसीहत पढ़ी है उनकी, लिखा था मेरी कब्र बहुत गहरी खुलवाना, इसमें मैं खड़ा हो गया। उनका यह अकेला था कि कब्र पे सरकार तशरीफ लाते, उनका सरकार मेरे तशरीफ लाए और अहमदुल्लाह बैठ के जवाब दे, ये मुमकिन नहीं है। इतना नीचे लंबाई हो कब्र की, गहराई हो, कि मैं उसमें खड़ा हो गया जवाब दे। तो भाई कहने को तो बहुत कुछ है, तुम सुबह तक नहीं जाओगे और मैं भी सुबह तक इंशाल्लाह कहता रहूंगा, लेकिन हर चीज का एक लिमिटेशन होता है क्योंकि हम सबको सफर भी करना है। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। एक दफा बस सैयद साहब यूरो को कहते हैं, यूरो को कहते हैं, इशारों इशारों में कहते हैं हम जो है फौरन चल के सीधे जो है बाढ़ में रोते हुए सीधे सैलाब शरीफ आ जाएंगे। अल्लाह ताला इस दादू को सुबह कयामत तक कायम रख, अल्लाह इसके साथीदा को, इसके तलबा को, इसके मोहतमिन को अपने फजल से ताईद गैबी अता फरमा। या अल्लाह हम सबको जमीनी आसमानी बला और मुसीबतों से महफूज फरमा। रब्बुल आलमीन दुश्मनों के शर हासिलों की बद नजर से हम सब की हिफाजत फरमा। या अल्लाह तमाम जिस्मानी रूहानी बीमारियों को दूर फरमा। या रब्बुल आलमीन हम सब की हर जायज तमन्ना को पूरा फरमा। हमारे बच्चों को इल्म नाफे अता फरमा, बच्चियों के लिए नए रिश्ते नसीब फरमा। या रब्बुल आलमीन ये खानकाह आलिया सुबह कयामत तक कायम रहे और यहाँ से इसी तरह फैज के जरिए जारी रहे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व असहाबिही अजमईन रहमतुक या अरहमर राहिमीन। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लह व अशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह।